मुंबई में भारी बारिश जारी है। इसी बीच मैसूर कॉलोनी और भक्ति पार्क स्टेशन के बीच एलिवेटेड मोनोरेल फंस गई। यात्रियों को सांस लेने में दिक्कत का सामना करना पड़ा। मोनोरेल की घटना पर डिप्टी सीएम एकनाथ शिंदे ने कहा, हम यह सुनिश्चित करेंगे कि ऐसी घटना दोबारा न हो। यात्रियों का इस तरह मोनोरेल में नहीं फंसना चाहिए था। हम इस घटना की जांच करेंगे, क्योंकि आज के लिए रेड अलर्ट जारी किया गया है। इसलिए मैं लोगों से अपील करता हूं कि अगर ज़रूरी न हो तो घर से बाहर न निकलें। आज का सार्वजनिक अवकाश की घोषणा की गई है और निजी संगठनों को आज घर से काम करने के लिए कहा गया है।